આપણે તો કાલે કે આજે કહીએ છીએ કે તાકાત હોય તો આવો આમાં ભલભલાની પથારી ના ફેરવા ગયા ને તો કેજો डीजे धवल इन धने बेटा झूला झूल लेकिन बाप को मत भूल। दम है तो रोक के दिखा। एक बात को अपने भेजे में घुसा ले, मैं इधर किसी के फट्टे में टांग अड़ाने को नहीं आया, राज करने के लिए आया मैं, झुकेगा नहीं। ताकत हो तो लगाओ गाड़ी बाजू में।